आपको भी हिचकी आती है? तो क्या लगता है कोई आपको याद कर रहा है? अजय, कोई तुम्हें याद कर रहा है? हाँ, मेरी मम्मी भी ऐसा बोलती है। सच में हिकअप्स का मतलब कोई याद कर रहा होता है? ये एक कॉमन मिथ है। हिकअप्स मींस हिचकी। हिकअप्स तब आते हैं जब डायफ्राम सडनली कॉन्ट्रैक्ट करता है। कभी जल्दी खाने से या ज्यादा हवा अंदर जाने से भी हिकअप्स आ सकते हैं। ओह, मतलब कोई मुझे सीक्रेटली याद नहीं कर रहा। हिच हिच मत सोचो भैया, पहले पानी पियो। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।